आपके पास Redmi Mi का कोई भी फ़ोन है, उसमें आपको साउंड में प्रॉब्लम हो रही है, तो उसे आप कैसे ठीक करेंगे वो मैं आपको इस वीडियो में सिखाऊंगा। जैसे कि अभी आप मेरी वीडियो देख रहे हैं वो विदाउट साउंड के देख रहे होंगे, यदि आप उसी फ़ोन से देख रहे हैं तो ठीक है। तो इसे आप कैसे ठीक करेंगे, सबसे पहले आपको इस वीडियो को एक लाइक कर देना है, लाइक, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। तो सबसे पहले आपको देखो क्या करना है। सबसे पहला काम आपको अपनी फ़ोन की सेटिंग में जाना है। फ़ोन की सेटिंग में जैसे ही आप यहाँ आ जाएंगे, उसके बाद यहाँ पे आपको ये चेक करना है, यहाँ पे फ़ोन की सेटिंग में आपके यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन का कहाँ पे ऑप्शन है, ये देख सकते हैं। इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ देखना है ये तीनों वॉल्यूम आपके होने चाहिए फुल, ठीक है, इस तरीके से। उसके बाद यहाँ पे आपको इस तरीके से मिलेगा साइलेंट मोड, ये आपका ऑन है तो इसे बंद कीजिए। साइलेंस मीडिया एंड साइलेंट ये भी आप बंद कर दीजिए। डू नॉट डिस्टर्ब आपका यहाँ ऑन है तो इसे बंद कर दीजिए, ठीक है, ये सभी बंद कर दीजिए। उसके बाद आप बैक हो जाइए। ये सभी ऑप्शंस बंद करने के बाद एडिशनल सेटिंग पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको देखना है ये देखो साउंड इस तरीके से, ये देखो मैंने तीनों बंद कर रखे हैं, आपको भी बंद कर देना है और यू अपने हिसाब से कर लीजिए यहाँ पे, ठीक है। यहाँ से आप इस तरीके से बैक हो जाइए। अब यहाँ पे आपको दूसरी सेटिंग क्या करनी है, नोटिफिकेशन को नीचे की तरफ खींचना है। अब आपको देखना है कहीं आपका ब्लूटूथ कनेक्ट तो नहीं है, ठीक है, ये देख सकते हैं। तो यहाँ पे ब्लूटूथ को आपको बंद कर देना है, ठीक, इस तरीके से। उसके बाद आपको ये देखना है कास्ट वाला, यहाँ पे एक ऑप्शन होता है ये वाला, ये कहीं यहाँ से ऑन तो नहीं है तो इसे भी आप यहाँ से बंद कर दीजिए, ठीक है। ये अभी आपको मैं दिखाता हूँ यहाँ पे। फिर आपको देखना है डू नॉट डिस्टर्ब, ये देखो इस तरीके से, ये भी आप यहाँ से बंद कर दीजिए, ठीक है। यहाँ पे ये सभी ऑप्शन आप बंद कर देंगे। उसके बाद यहाँ बैक चले आइए। बैक आने के बाद अब आपको एक मेन सेटिंग क्या करनी है, आपको अपनी फ़ोन की सेटिंग में जाना है। यहाँ पे एक ऊपर सर्च बार होता है, रीसेट डालना है। यहाँ पे आपको ये वाला जो ऑप्शन यहाँ पे दिख जाएगा, इस पर क्लिक करना है और यहाँ से इसे आप रीसेट कर दीजिए ओके करके, ठीक है, इस तरीके से। उसके बाद आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉर्ट आउट हो जाएगी। देखो फिर भी प्रॉब्लम आए तो आपको क्या करना है, अब यहाँ पे आपको क्या करना है, फ़ोन की सेटिंग में फिर से जाना है, अबाउट फ़ोन में जाना है। यहाँ पे आपको ये चेक करना है कहीं यहाँ सॉफ्टवेयर अपडेट तो नहीं आया है, ठीक है, ये भी आप चेक कर लीजिए। सॉफ्टवेयर अपडेट आया हो तो चेक कर लीजिए यहाँ पे, ठीक है। इस तरीके से इस पर क्लिक करेंगे, चेकिंग देगा, यहाँ पे आपको दिख जाएगा, ठीक है। तो अपडेट कर लीजिए अपने फ़ोन को, तो आपकी प्रॉब्लम इसी तरीके से सॉर्ट आउट हो जाएगी। देखो फिर भी प्रॉब्लम आए तो दो सेटिंग और आपको करनी है। यहाँ पे आपको एक ब्राउज़र खोलना है कोई ना कोई, फिक्स माई स्पीकर पे क्लिक करना है और यहाँ पे इस पर आप क्लिक करेंगे फिक्स माई स्पीकर पे, तो इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे इस तरीके से साउंड आएगी, फिर से इस पर क्लिक करना है। कोई भी इसके अंदर दिक्कत होगी तो वो सही हो जाती है, ठीक है। जब भी आप इस पर क्लिक करें इस तरीके से तो इस तरीके से फ़ोन इस तरीके से बजाएं तो स्पीकर में आवाज़ आ जाती है, ठीक है, इस तरीके से। तो जो मैं आपको तरीका बता रहा हूँ यही अपनाएं। लास्ट में आप अपने फ़ोन का पावर बटन दबाइए और यहाँ पे अपने फ़ोन को रीबूट कीजिए, ठीक है, ऑटोमेटिक फ़ोन ऑन होगा, प्रॉब्लम सही हो जाएगी। देखो फिर भी प्रॉब्लम आए तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। जय हिंद।